इंडियन रेलवेज चुनो, सस्ता, तेज और सुरक्षित सफर के लिए। सच में इससे बेहतर कुछ नहीं। इंडियन रेलवेज सिर्फ आने जाने का जरिया नहीं है, ये रोज लाखों लोगों को देश भर में जोड़ता है। चाहे आप काम पे जा रहे हो, स्कूल या फैमिली ट्रिप पे, ये सफर करने का सबसे सस्ता तरीका है और आपकी सुरक्षा का भी पूरा ध्यान रखा जाता है। और तो और, ये हमारी अर्थव्यवस्था को भी मजबूत करता है, सामान ढोकर, नौकरियां देकर और टूरिज्म बढ़ाकर। मजेदार बात, इंडियन रेलवेज दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है। अगली बार जब आपको सफर करना हो, याद रखना, आप इंडिया की शान के साथ सफर कर रहे हैं।